हाय गाइस, वेलकम बैक अनदर न्यू व्लॉग। कैसे आप सब दोस्त? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। सो गाइस, आज का व्लॉग करते जी शुरू। फाइनली इस वक्त मैं अपनी खेती पर ही हूँ और यहाँ पर हमारी जो फसल है उसको पत्ता लपेट वाली बीमारी लग गई है। तो इसी के लिए हमने स्प्रे करना है आज। और स्प्रे किस तरह करते हैं तो चलिए आप लोगों को मैं दिखा देता हूँ। ये रही कराटे और ये है संजंडा कंपनी का प्रोडक्ट है और इससे हम स्प्रे करने वाले हैं। और यहाँ पर यार ये रहा पत्ते लपेट वाली बीमारी, ये देखो। इस तरह अगर हमारी फसल को पत्ते लपेट वाली बीमारी लग जाता है तो इसके लिए हम ये वाली प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं, सजेंडा कंपनी। इससे हमें बहुत फ़ायदा मिलता है। नंदी को दिखा नंबर फक गई मरो। बस गाइस कट से देना दीदार भाई थक चुका है और अभी ना स्प्रे कर रहा है। उसकी जो चाचू है खैर बख्श, वो स्प्रे कर रहा है। गाइज, अगर हमारी फसल में बीमारी लग जाती है पत्ता लपेट वाली तो उसके लिए हम कराटे इस्तेमाल करते हैं। सजेंटा कंपनी का एक प्रोडक्ट है। सजेंटा कंपनी ने हमें स्पॉन्सर नहीं दिया है कि आप लोग सोच रहे हैं कि उसकी मैं तारीफ कर रहा हूँ भाई, लेकिन हमें रिजल्ट अच्छा मिला है तो इसलिए हम वही दवाई इस्तेमाल करते हैं, सजेंटा की। गाइज़, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल करम और शुक्र के साथ मैं कहता हूँ कि मेरा जो फसल है अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा हुआ है। पहले मुझे डर था कि बारिश की वजह से कहीं हमारी धान की फसल है वो डूब ना जाए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारी फसल बच चुका है और बहुत से लोगों की फसलें डूब गई बारिश की वजह से। तो मेरी जो ज़मीन है थोड़ी सी ऊपर है बाकी के जो आसपास वाले खेती वाले से, तो इसलिए मेरा अल्हम्दुलिल्लाह फसल बिल्कुल ठीक है। यहाँ पर ना हमारे गंदम का भूसा पड़ा था तो इसलिए ये जगह फसल नहीं हुआ है और बिल्कुल खाली है। और यहाँ पर भी गाइस, कल इस साइड पर स्प्रे किया और आज जो है ना इस साइड पर स्प्रे कर रहे हैं। अगर मैं खुद स्प्रे करता तो ये व्लॉग नहीं बन पाता, तो इसलिए मैंने ठेके पे दे दिया है 3000 में। 4 एकड़ इस साइड पर है और 4 एकड़ इस साइड पर है, तो इसलिए मैंने 1500 दिया है 4 एकड़ का और 1500 दूसरा। अभी खैरबाज भाई थक चुका है तो बारी बारी पे लगाते हैं। अभी दीदार की बारी है। ये देखो दीदार अभी स्प्रे कर रहा है। यार ये देखो, ये चूहे ने क्या हाल कर दिया यार हमारी फसल की। ये बीमारी की वजह से नहीं हुआ है, ये चूहे ने खा लिए, तो वो भी यार बहुत नुकसान कर रहा है हमारी खेत में। ऊपर से ये बीमारी पत्ता लपेट वाली, और ये भी यार बहुत हम परेशान हैं। 1 एकड़ स्प्रे करता है दीदार और दूसरा एकड़ स्प्रे करता है खैर बख्श, और बारी बारी पे स्प्रे कर रहे हैं। अबू जान को गुस्सा आया था कि भाई आप परवेज खुद स्प्रे करें, ये ठेके पे ना दें।
तो वो लोग किस तरह स्प्रे करेंगे पता नहीं, ठीक से करेंगे कि नहीं। तो मैंने अबू जान को बोला भाई आप बेफ़िक्र हो जाओ, मैं इनके साथ हूँ, तो मैं ख़ुद देख लूँगा। तो इसलिए मुझे छोड़ दिया, नहीं तो ये यहाँ पर बहुत गर्मी भी है और मुझे ख़ुद स्प्रे करना पड़ता और उसके साथ ये व्लॉग भी नहीं बन पाता। गाइस फाइनली स्प्रे हो गया अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल और करम से। सो गाइस ये था हमारा आज का डे, आज का रूटीन, आज का व्लॉग। उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकन कीजिए प्रेस, ताकि हर आने वाली नई व्लॉग की नोटिफिकेशन सबसे पहले बर वक्त आपको पहुंच सके। तब तक के लिए अपने और अपने आसपास वाले का बहुत ख्याल रखिएगा।